तो दोस्तों अभी हम टेस्ट करने जा रहे हैं श्री नारायण ब्रांड की कलर रॉकेट। ये हमें 69 रुपीज़ में मिला है। इसमें 10 पीस होते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे फटता है। तो जैसा कि आप सब लोगों ने देखा, ये सिर्फ ऊपर तक गई और इसकी कोई कलर नहीं थी इसमें। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।